श्री गोस्वामी तुलसीदास जी कृत रामायण बालकांड अथ मंगलाचरण श्लोक वर्णानामर्थ संघानां रसानां छंदसामपि मंगलानां च कर्तारौ वंदे वाणी विनायकौ। अक्षरों, अनेक अर्थों, रसों, छंदों और मंगलों के करने वाले सरस्वती जी और गणेश जी की मैं वंदना करता हूँ। भवानी शंकरौ वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणौ याभ्यां विना न पश्यन्ति सिद्धः स्वान्तस्थमीश्वरम्। श्रद्धा और विश्वास के स्वरूप श्री भवानी जी और श्री शंकर जी की मैं वंदना करता हूँ, जिनके बिना सिद्ध लोग अंतःकरण में स्थित ईश्वर को नहीं देख सकते। वंदे बोधमयं नित्यं गुरुं शंकर रूपिणं यम आश्रितौ हि वक्रो अपि चंद्रः सर्वत्र वंद्यते। ज्ञान से परिपूर्ण नित्य सदैव ब्रह्मनिष्ठ शिव स्वरूप गुरुदेव जी की मैं वंदना करता हूँ, जिनके आश्रित होकर ही टेढ़ा चंद्रमा भी सर्वत्र वंदित होता है। सीताराम गुण ग्राम पुण्यारण्य विहारिणौ वंदे विशुद्ध विज्ञानौ कवीश्वर एकपीश्वरौ। श्री सीताराम जी के गुण समूह रूपी पवित्र वन में विहार करने वाले तथा परम ज्ञानी कवीश्वर श्री वाल्मीकि जी और कपीश्वर हनुमान जी की मैं वंदना करता हूँ। उद्भव स्थिति संहारकारिणीं क्लेशहारिणीं सर्वश्रेयस्करीं सीतां नतोऽहं रामवल्लभाम्। जगत को उत्पन्न, पालन तथा संहार करने वाली, क्लेशों को हरने वाली और संपूर्ण कल्याणों को करने वाली श्री रामचंद्र जी की प्रियतमा श्री सीता जी को मैं प्रणाम करता हूँ। यन्माया वशवर्ति विश्वमखिलं ब्रह्मादिदेवासुराः यत्सत्त्वाद्मृषैव भाति सकलं रज्जौ यथा हेर्भ्रम यत्पादप्लवम् एकमेव हि भवाम्भोधेस्तितीर्षावतां वन्दे अहं तं शेषकारणं परम रामाख्यम ईशं हरिम। जिनकी माया के वश में संपूर्ण जगत, ब्रह्मादिक देवता व असुर हैं, जिनकी सत्ता से रस्सी में सर्प के भ्रम की भांति यह सब प्रपंच माया रूपी जगत सत्य सा प्रतीत होता है, एवं जिनके चरण ही संसार सागर से तर जाने की इच्छा करने वाले प्राणियों को एकमात्र नौका रूप हैं, उन सब कारणों से परे राम नामक भगवान हरि को मैं नमस्कार करता हूँ। नाना पुराण निगम आगमं सम्मतं यद रामायणे निगदितं क्वचिदन्यतोऽपि स्वान्तः सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा भाषा निबंध मति मंजुल मातनोति। अनेक पुराण, वेद और शास्त्रों से सम्मत जो रामायण में कहा है तथा कुछ अन्यत्र से भी प्राप्य श्री रघुनाथ जी की कथा को अपने अंतःकरण के सुख के लिए मैं तुलसीदास अति मनोहर भाषा प्रबंध में विस्तार से वर्णन करता हूँ। गणनायक करिबर बदन जो सुमिरत सिद्धि होय बुद्धि राशि शुभ गुण सदन करो अनुग्रह सोय सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। जिन्हें स्मरण करते ही सिद्धि प्राप्त होती है, जो गणों के स्वामी और सुंदर हाथी के मुख वाले हैं, वे बुद्धि के समूह और शुभ गुणों के स्थान श्री गणेश जी मुझ पर कृपा करें। पंगु चढ़े गिरि बर गहन मूक होई बाचाल
द्रवौ सकल कलिमल दहन, जासु कृपा सो दयाल सियावर राम। जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। जिनकी कृपा से गूंगा बहुत बोलने वाला हो जाता है और लंगड़ा दुर्गम पहाड़ पर चढ़ सकता है, वे कली युग के संपूर्ण पापों को दूर करने वाले दयालु ईश्वर मुझ पर कृपा करें। तरुण अरुण बारिज नयन, नील सरोरुह श्याम, सदा क्षीर सागर शयन, करौ सुमम उर्धाम। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। जो नील कमल के समान श्याम वर्ण और खिले हुए लाल कमल के समान नेत्रों वाले हैं, तथा जो सदैव क्षीर सागर में शयन करते हैं, वे भगवान नारायण मेरे हृदय में निवास करें। उमा रमन करुणायन, कुंद इंदु समदेह, करौ कृपा मर्दनमयन, जाहि दीन पर नेह। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। कुंद के फूल और चंद्रमा के समान देह वाले, पार्वती जी के साथ विहार करने वाले, दया के स्थान जिनका दीनों पर स्नेह है, ऐसे कामदेव को भस्म करने वाले शिव जी मुझ पर कृपा करें। कृपा सिंधु नर रूप हरि, बंदौ गुरुपद कंज, जासु बचन रवि कर निकर, महामोह तम पुंज। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। मैं गुरुदेव के कमल स्वरूप चरणों को वंदना करता हूँ, जो दया के समुद्र और मनुष्य रूप में श्री हरि ही हैं, और जिनका वचन सदा अज्ञान रूपी घने अंधकार को नाश करने के निमित्त सूर्य की किरणों का समूह है। बंदौ गुरुपद पदम परागा, सुरुचि सुबास सरस अनुरागा, अमीय मूरिमय चूरन चारु, समन सकल भव रुज परिवारु। गुरुदेव के चरण कमलों की वंदना करता हूँ, जो सुंदर स्वाद, सुगंध तथा अनुराग रूपी रस से पूर्ण है। वह अमृत बूटी का चूर्ण है, जिससे संपूर्ण संसार रूपी रोग के परिवार का नाश हो जाता है। सुकृति संभुतन बिमल विभूति, मंजुल मंगल मोद प्रसूति, जन मन मंजु मुकुर मल हरनी, किए तिलक गुण गण बस करनी। वह चरण रज सुकृति पुण्यवान पुरुष रूपी शिवजी के शरीर की उज्ज्वल विभूति है और सुंदर कल्याण व आनंद को उत्पन्न करने वाली है। भक्तजनों के मन रूपी दर्पण के मैल को हरने वाली है और धारण करने से सब गुणों को वश में करने वाली है। श्री गुरु पद नख मणि गण ज्योति, सुमिरत दिव्य दृष्टि ही होती, दलन मोह तम सो सब प्रकाशु, बड़े भाग उर आवई जासु। श्री गुरुदेव के चरणों के नखों की ज्योति मणि समूह के प्रकाश के समान है, जिनके स्मरण करते ही हृदय में दिव्य दृष्टि हो जाती है। वह प्रकाश मोह रूपी अंधकार को दूर करने वाला है। उसके बड़े भाग्य हैं जिसके हृदय में वह आता है। उघरहि बिमल बिलोचन ही के, मिटहि दोष दुख भव रजनी के, सूझहि रामचरित मणि मानिक, गुपत प्रगट जहाँ जो जेहि खानिक। उसके प्रकाश से हृदय के निर्मल नेत्र खुल जाते हैं और संसार रूपी रात्रि के दोष दुख दूर हो जाते हैं।
श्री रामचंद्र जी के मणि माणिक रूपी चरित्र जहाँ जिस खान में गुप्त और प्रकट हैं वे सब सूझ पड़ते हैं। जथा सुअंजन अंज दृग साधक सिद्ध सुजान, कौतुक देखत शैल बन भूतल भूरि निधान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जैसे मंत्र सिद्ध अंजन को नेत्रों में लगाकर सुजान, साधक और सिद्धजन पर्वत, वन और पृथ्वी में नाना कौतुक देखते हैं। गुरुपद रज मृदु मंजुल अंजन, नयन अमिये दृग दोष विभंजन। तेहि कर बिमल विवेक बिलोचन, बरनऊ राम चरित भव मोचन। श्री गुरु चरण रज कोमल नयन अमृत अंजन है और नेत्रों के दोषों को दूर करने वाला है। मैं उसी अंजन से अपने ज्ञान रूपी नेत्रों को निर्मल करके संसार से छुड़ाने वाले श्री रामचरित्र को वर्णन करता हूँ। बंदौ प्रथम महीसुर चरना, मोह जनित संशय सब हरना। सुजन समाज सकल गुण खानी, करऊं प्रणाम सप्रेम सुबानी। पहले पृथ्वी के देवता ब्राह्मणों के चरणों की वंदना करता हूँ, जो मोह से उत्पन्न सब संदेह को हर लेते हैं। फिर सब गुणों की खान संत समाज को मैं प्रेम सहित सुंदर वाणी से प्रणाम करता हूँ। साधु चरित शुभ चरित कपासु, निरस बिसद गुण में फल जासु। जो सहे दुख पर छिद्र दुरावा, बंदनीय जहि जग जस गावा। साधुओं का चरित्र सुंदर कपास के तुल्य है, जिसका फल रस रहित होने पर भी स्वच्छ और गुणमय होता है। साधु जन स्वयं कष्ट सहकर भी दूसरों के दोष छिपाते हैं, इसी से संसार में वंदनीय यश पाते हैं। मुद मंगलमय संत समाजू, जो जग जंगम तीरथ राजू। राम भक्ति जहाँ सुर सरिधारा, सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा। संत समाज आनंद मंगल से परिपूर्ण है, जो संसार में चलने वाला तीर्थराज प्रयाग है। जहाँ संत समाज रूपी प्रयाग में राम भक्ति ही गंगा जी की धारा है और ब्रह्म विचार का प्रचार सरस्वती है। विधि निषेध में कलिमल हरनी, करम कथा रविनंदनि बरनी। हरिहर कथा विराजत बेनी, सुनत सकल मुद मंगल देनी। विधि तथा निषेध रूपी जो कर्म कांड की कथा है, सोई कली काल के पापों को हरने वाली सूर्यपुत्री यमुना जी हैं। भगवान विष्णु और शिव जी की कथा मिलकर सुशोभित त्रिवेणी है, जो सुनते ही आनंद मंगल को देने वाली है। बट विश्वास अचल निज धर्मा, तीर्थ राज समाज सुकर्मा। सब ही सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेसा। धर्म में अचल विश्वास अक्षय वट है और सुकर्म ही तीर्थराज के निवासी हैं। वह संत समाज रूपी प्रयाग सबको सब दिन सब देशों में सुलभ है और आदर पूर्वक सेवन करने से कलेशों को नष्ट करने वाला है। अकथ अलौकिक तीरथ राऊ, देई सद्य फल प्रगट प्रभाऊ। यह तीर्थराज अकथनीय और अलौकिक है। यह तुरंत फल देता है और इसका प्रभाव जगत में प्रसिद्ध है।
सुनि समुझहि जन मुदित मन, मज्जहि अति अनुराग। लहहि चारि फल अछत तन, साधु समाज प्रयाग। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जो लोग इसे प्रसन्न चित्त हो बड़ी प्रीति से उनके उपदेश सुनकर मनन करते हैं और उसमें मग्न हो जाते हैं, वे शरीर के रहते हुए भी चारों फलों को पा जाते हैं। मज्जन फल पेखिए तत्काला, काक होहि पिक बकऊ मराला। सुनि आचर्य करे जन कोई, सतसंगति महिमा नहीं गोई। इस तीर्थराज में स्नान का फल तुरंत देखने में आता है कि कौआ कोयल और बगुला हंस हो जाता है। यह सुनकर कोई अचरज ना करे, क्योंकि सत्संग की महिमा छिपी नहीं है। बाल्मीक नारद घट जोनी, निज निज मुखनि कही निज होनी। जल चर थल चर नभ चर नाना, जे जड़ चीतन जीव जहाना। वाल्मीकि जी, नारद जी और अगस्त्य जी ने अपने अपने मुख से अपना जीवन वृत्तांत कहा है। जलचर, थलचर व नभचर अनेक प्रकार के जड़ और चेतन जीव जगत में हैं। मति की रति गति भूति भलाई, जब जेहि जतन जहाँ जेहि पाई। सो जानब सतसंग प्रभाऊ, लोकहु वेद न आन उपाऊ। बुद्धि, यश, मोक्ष, ऐश्वर्य, भलाई जब जिस उपाय से जहाँ जिसने पाई है, सो सब सत्संग का प्रभाव जानो। लोक और वेदों में भी इससे बढ़कर दूसरा उपाय नहीं है। बिन सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। सत्संगत मुद मंगल मूला, सोई फल सिद्धि सब साधन फूला। बिना सत्संग के ज्ञान नहीं होता और वह सत्संग श्री राम जी की कृपा के बिना मिलना सहज नहीं है। सत्संगत आनंद मंगल की जड़ है, सिद्धि उसका फल है और सब साधन फूल हैं। सठ सुध रही सत्संगत पाई, पारस परस कुधात सुहाई। विधि बस सुजन कुसंगत परही, फनि मनि सम निज गुण अनुसरही। दुष्ट भी अच्छी संगति पाकर सुधर जाते हैं, जैसे पारस को छूकर लोहा कंचन हो जाता है। दैव योग से यदि सज्जन कुसंगति में पड़ जाते हैं तो सर्प की मणि के समान अपने गुणों के अनुसार ही रहते हैं। विधि हरिहर कवि को विद्वानी, कहत साधु महिमा सकुचानी। सो मोसन कह जात न कैसे, साक बनिक मणि गुण गण जैसे। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, कवि और पंडितों की वाणी भी साधु महिमा वर्णन करते सकुचाती है। वह मुझसे कैसे नहीं कही जाती, जैसे कुंजड़ा मणियों के गुणों को नहीं कह सकता। बंदौ संत समान चित, हित अनहित नहीं कोई। अंजलिगत शुभ सुमन जिमी, सम सुगंध कर दोई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। उन समदर्शी संतों की मैं वंदना करता हूँ जिनके मित्र और शत्रु कोई नहीं है। जैसे अंजलि में लिए फूल दोनों हाथों को बराबर सुगंधित करते हैं, वैसे ही संत शत्रु और मित्र दोनों का समान रूप से कल्याण करते हैं।
संत सरल चित जगत हित, जानि सुभाउ सनेह। बाल विनय सुन कर कृपा, रामचरत्न रत देहु सियावर राम। जय जय राम, मेरे प्रभु राम, जय जय राम। संत सरल चित्त और जगत हितकारी हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं प्रार्थना करता हूँ कि मुझ बालक की विनती सुन कृपा करके श्री राम जी के चरणों में प्रीति दें। बहुरी बंदी खल गन सति भाएं, जे बिनु काज दाहिने हुबाएं। परहित हानि लाभ जिन केरे, उजरें हर्ष विषाद बसेरें। अब मैं सच्चे भाव से दुष्ट जनों की वंदना करता हूँ, जो बिना प्रयोजन ही अपने हितैषियों के शत्रु बन जाते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनके लिए लाभ है, और किसी के उजड़ने से उनकी प्रसन्नता व बसने से दुख होता है। कहत सुनत पर अघ न अघाही, जे पृथु शेष सरिस जग माही। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहस बाहु से। जो दूसरे के पापों को कहते सुनते नहीं अघाते हैं, वे मानो पृथु और शेष जी के तुल्य जगत में आकर प्रकट हुए हैं। जो श्री विष्णु और शिव जी के यश रूपी चंद्रमा को राहु के समान और दूसरे का काम बिगाड़ने को सहस्त्र बाहु के समान योद्धा बन जाते हैं। जे पर दोष लखहि सह साखी, परहित घृत जिन्हके मन माखी। तेज कृशानुरोष महिषेषा, अघ अवगुण धन धनी धनेसा। वे पराये दोष हजार नेत्रों से देखते हैं, और पराये हित रूपी घी को बिगाड़ने में जिनके मन मक्खी के समान हैं। दुष्टों का तेज अग्नि के समान और क्रोध यमराज के समान हैं। पाप और अवगुण रूपी धन के लिए तो वे मानो साक्षात कुबेर ही हैं। उदय केत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवक नीके। पर अकाजु लगी तन परिहरही, जिमिहिम उपल कृषि दल गरही। केतु के उदय से सबको क्लेश होता है, इस प्रकार दुष्टों की बढ़ती से सबको बराबर क्लेश होता है। वे कुंभकर्ण के समान सोते रहें तो अच्छा है। वे पराया काम बिगाड़ने को अपना शरीर तक त्याग देते हैं। जैसे पाला और ओले खेती को मिटाकर आप भी गल जाते हैं, ऐसे ही दुष्ट जन हैं। बंदों खल जस शेष सरोषा, सहस बदन बर नहीं पर दोषा। पुनि प्रणवं पृथुराज समाना, पर अघ सुनई सहस दस काना। दुष्टों की मैं शेष जी के समान मानकर वंदना करता हूँ, जो बड़े रोष से हजार मुखों द्वारा पराये दोषों का बखान करते हैं। पुनः दुष्ट जनों को राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों को 10,000 कानों से सुनते हैं। बहुरी शक्र सम बिनवऊं तेहि, संतत सुरानीक हित जेहि। बचन वज्र जेहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। फिर मैं उनको इंद्र के समान नमस्कार करता हूँ, जिनको अच्छी मदिरा सदैव प्यारी लगती है। जैसे इंद्र को सुर अनीक देवसेना सदा प्रिय है, जिनको कठोर वचन सदा प्यारा लगता है, और जो अपने नेत्रों से हजार नेत्रों के समान पराये दोषों को देखते हैं।
उदासीन अरिमित हित, सुनत जरहि खल रीत। जान पान जुग जोर जन, बिनती करई सप्रीत। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। उदासीन शत्रु और मित्र का हित सुनते ही जल जाते हैं, यह खलों की रीति है। यह जानकर दोनों हाथ जोड़ करके प्रीति के साथ मैं उनसे विनती करता हूँ। मैं अपनी दिस कीन्ह निहोरा, तिन्ह निज ओर न लाउब भोरा। बायस पलियहि अति अनुरागा, होहि निरामिष कबहु के कागा। मैंने तो अपनी ओर से विनती कर ली है, परंतु वे अपनी ओर से निष्कपट भाव नहीं लावेंगे। खीर खिलाकर बड़े प्रेम के साथ पालो तो भी कौआ क्या कभी बिना मांस खाने वाला हो सकता है। बंदौ संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछ बरना। बिछरत एक प्राण हर लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दुखदाता दोनों ही हैं, परंतु दोनों के बीच में कुछ भेद वर्णन किया है। एक संत तो गुणों से बिछड़ते समय मानो प्राण हर लेते हैं, और एक असंत अपने अवगुणों से मिलते ही दुख देते हैं। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोंक जिमि गुण बिल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। संसार में दोनों ही एक साथ उत्पन्न होते हैं, परंतु कमल और जोंक के समान गुण अलग होते हैं। अमृत के समान साधु हैं और मदिरा के समान असाधु। इन दोनों का पिता अथाह संसार और अमृत व मदिरा का पिता अथाह समुद्र है। भल अनभल निज निज कर तूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, गरल अनल कलिमल सर ब्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जहि भाव नीक तेहि सोई। संत और असंत अपनी करतूत से सुयश और अपयश रूपी विभूति को पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा, साधु, गरल, अग्नि, कर्मनाशा नदी, व्याध, इन सब के गुण और अवगुण सब कोई जानता है, पर जो जिसको भावे वही अच्छा है। भलो भलाई पैलहि, लहै निचाय है नीच। सुधा सराहिय अमरता, गरल सराहिय मीच। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। भले भलाई से बढ़ाई पाते हैं व नीच नीचाई से। अमृत अपने अमृतत्व से सराहा जाता है और विष तत्काल मारने से सराहा जाता है। खल, अघ, अगुण, साधु, गुण, गाहा, उभय अपार। खल अग अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिन पहचाने। दुष्ट अवगुण ग्रहण करते हैं और साधु गुण दोनों अपार अथवा अथाह समुद्र हैं। इसी से मैंने कुछ गुण और दोष कहे हैं। बिना पहचाने उनका संग्रह और त्याग नहीं बन सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए।
कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सब ब्रह्मा ने उत्पन्न किए हैं। वेदों ने उनके गुण दोष विचार कर उनका विभाग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण सब कहते हैं कि ब्रह्मा की सृष्टि में गुण अवगुण दोनों मिले हुए हैं। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमीय सुजीवन माहुर मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंक अवनीसा। काशी मग सुर सरि क्रम नासा, मरु मारव महिदेव गवासा। सरग नरक अनुराग बिरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच नीच, अमृत विष संजीवनी मृत्यु। माया ब्रह्म जीव ईश्वर, लक्ष्मी दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगध देश, गंगा कर्मनाशा नदी, मारवाड़ मालवा देश, ब्राह्मण मलेच्छ, स्वर्ग नरक, प्रेम वैराग्य, ये सब मिले हैं। वेद शास्त्रों ने इनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन्ह करतार। संत हंस गुण गहि पै, परिहरि बारि विकार। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जगतकर्ता ने संसार में जड़ चेतन जीवों को गुण दोष से युक्त बनाया है, परंतु हंस रूपी संत जन जल रूपी दोष को छोड़कर दुग्ध रूपी गुण को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुण ही मन राता। काल सुभाउ करम बरियाई, भलेउ प्रकृति बस चुकई भलाई। ऐसा नीर क्षीर न्याय ज्ञान जब विधाता देवे, तब अवगुणों को छोड़कर गुणों में मन लग जाता है। समय स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले पुरुष भी माया के वश हो भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारि हरिजन जिमिलेहि, दल दुख दोष विमल जस जेहि। खलौ करहि भल पाई सुसंगु, मिटे न मलिन सुभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे भूल को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को दूर कर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी अच्छा संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका स्वभाव तो अमिट है, वह मिटता नहीं। लख सुबेश जग बंचक जेऊ, बेश प्रताप पूजियहि तेऊ। उघरहि अंत न होय निभाहु, काल नेमि जिमि रावण राहु। जो अच्छा वेश बनाकर जगत को ठगते हैं, वे भी वेश के प्रताप से पूजे जाते हैं, पर कपट रूप खुल जाता है, अंत तक उसका निर्वाह नहीं होता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। किएहु कुबेशु साधु सन्मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। साधु जन बुरा भी वेश धारण किए हों तो उनका सम्मान होता है, जैसे जाम्बवंत और हनुमान जी। कुसंगति से हानि व सत्संग से लाभ होता है।
लोक और वेद में यह बात सबको विदित है। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, कीचहि मिलई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनगारी। धूल वायु के साथ आकाश में चढ़ जाती है और वही नीचे जाने वाले जल के साथ कीच में मिल जाती है। साधु के घर तोता मैना राम राम रटते हैं और असाधु के घर तोता मैना गाली देते हैं। धूम कुसंगति कारिख होई, लिखिए पुराण मंजु मस सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता, होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है और सुसंगति से वही अच्छी स्याही बनकर पुराण लिखने का काम करता है। वही धुआं जल, अग्नि और वायु के संबंध से भाव रूप बादल होकर संसार को जीवन देने वाला हो जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग। होहि कुबस्तु सुबस्तु जग, लखहि सुलक्षण लोग। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। ग्रह, औषधि, जल, वायु और अस्त्र यह कुयोग और सुयोग को पाकर संसार में भले और बुरे पदार्थ हो जाते हैं। इस बात को चतुर लोग ही जान सकते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुहूँ, नाम भेद विधि कीन्ह। शशि शोषक पोषक समझ, जग जग अपजस दीन। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। यद्यपि महीने के दोनों पखवारों में उजेला और अंधेरा एक समान रहता है, तथापि विधाता ने उनके नामों में भेद कर दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला समझकर जगत में यश दिया और दूसरे को घटाने वाला समझकर अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जान। बंदों सबके पद कमल, सदा जोरि जुग पान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जितने जड़ और चेतन जीव जगत में हैं, उन सब को राममय जानकर सबके चरण कमलों को मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। देव दनुज नर नाग खग, प्रेग प्रेत पितर गंधर्व। बंदों किन्नर रज निचर, कृपा करहु सब अब सर्व। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। देवता, दैत्य, मनुष्य, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबकी मैं वंदना करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा करो। आकर 4,84,000, जाति जीव जल थल नभवासी। सिय राम मैं सब जग जानी, करऊँ प्रणाम जोर जुग पानी। जीव 4 प्रकार के स्वेदज, उद्भिज, अंडज तथा जरायुज हैं। उनकी 84 लाख योनियां हैं तथा वे पृथ्वी, जल और आकाश में रहते हैं। इन सब से भरे हुए इस सारे जगत को सीताराम मैं जानकर दोनों हाथ जोड़कर मैं प्रणाम करता हूँ। जानि कृपा कर किंकर मोहु, सब मिल करहु छाड़ि छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, तातें बिनय करऊँ सब पाही। मुझे अपना सेवक जान, दयावान
आप सब लोग निष्कपट हो मुझ पर दया करो। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इस कारण सबसे विनय करता हूँ। करन चहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरि चरित अवगाहा। सूझ न एकौ अंग उपाऊ, मन मति रंक मनोरथ राऊ। मैं रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी और रामचरित्र अथाह हैं। कविता के अनेक अंगों में से मुझे कोई और उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा हैं। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चाहिए अमीय जग जुरई न छाछी। क्षमी हहि सज्जन मोर ढिठाई, सुनि हहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि बहुत नीच और चाह ऊंची और सुंदर है। जानिए तो अमृत पर जग में छाछ भी नहीं मिलती। मेरी ढिठाई को सज्जन क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचन मन लगाकर सुनेंगे। जौं बालक कह तो तरी बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हंसी हहि कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक तोतली बात कहता है तो माता पिता प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु दुष्ट जन जो निर्दय कुटिल और खोटे विचार वाले हैं तथा जो पराये दोष रूपी भूषण को धारण करने वाले हैं, हंसेंगे। निज कबित कहि लाग ननीका, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर भनिति सुनत हर्षाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीला हो अथवा बहुत फीका, अपना काव्य किसे अच्छा नहीं लगता। जो दूसरे की रचना को सुनकर प्रसन्न होते हैं, ऐसे श्रेष्ठ पुरुष संसार में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाढ़ि बढ़हि जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखि पूर विधु बाढ़ई जोई। हे भाई, संसार में तालाबों और नदियों के समान ही मनुष्य अधिक हैं, जो अपनी बाढ़ से ही बढ़ते हैं। पुण्य आत्मा सज्जन तो थोड़े हैं, जो समुद्र के समान पूर्ण चंद्र को देखकर बढ़ते हैं। भाग छोट अभिलाष बड़, करऊँ एक विश्वास। पैहहि सुख सुनि सुजन सब, खल करिहहि उपहास। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मेरा भाग्य छोटा है और अभिलाषा बड़ी है, परंतु एक बात का विश्वास है कि संत जन उसको सुनकर सुख पावेंगे और दुष्ट जन हंसी करेंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहहि कल कंठ कठोरा। हंसहि बक दादुर चातक ही, हंसहि मलिन खल बिमल बत कही। दुष्टों के हंसने से तो मेरा हित होगा, क्योंकि कौवे तो कोयल के कंठ को कठोर ही कहते हैं। जैसे हंस को बगुला और पपीहा को मेंढक हंसता है, इसी प्रकार मलिन आत्मा वाले दुष्ट जन निर्मल वचन को हंसते हैं। कबित रसिक ना राम पद नेहू, तिन्ह कहाँ सुखद हास रस एहू। भाषा भनति भोरी मति मोरी, हंसिबे जोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री राम जी के चरणों में स्नेह है,
उनको भी यह कविता हास्य रस युक्त होकर सुख देने वाली होगी। एक तो यह भाषा में है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने योग्य है, हंसने में कोई दोष भी नहीं है। प्रभु पद प्रीति न समुझनी की, तिन्हीं कथा सुनि लागहि फीकी। हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिन्ह कहूँ मधुर कथा रघुबर की। प्रभु के चरणों में ना तो जिनकी प्रीति है, ना बुद्धि अच्छी है, उनको यह कथा सुनकर फीकी लगेगी। जिनको श्री भगवान विष्णु और महादेव जी के चरणों में प्रीति है और बुद्धि कुतर्की नहीं है, उनको श्री राम जी की कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूषित जिय जानी, सुनिहु सुजन सराह सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रबीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। श्री राम भक्ति से सुशोभित जानकर श्रेष्ठ जन सुंदर वाणी से प्रशंसा करते हुए इसको सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना बोलने में ही चतुर हूँ, और संपूर्ण कला व सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कबित दोष गुण विविध प्रकारा। कबित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिख कागद कोरे। अक्षरों के अर्थ, अलंकार, छंद, रचना के विधान, भावों और वेदों के रसों के भेद तथा कविता के दोष गुण अनेक प्रकार के हैं। कविता के यह ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं शपथ पूर्वक कहता हूँ। भनिति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनिहि सुमिति, जिनके विमल विवेक। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मेरी कविता सब गुणों से रहित है। इसमें केवल एक गुण है जो संसार में प्रसिद्ध है। उसे विचार कर इसको वे ही सज्जन सुनेंगे जिनके हृदय में निर्मल ज्ञान है।